चारों तरफ से हो रही है। कई लोग अपनी आंखों से मोहताज हो चुके हैं, जिनकी जिंदगी के सारे रंग अंधेरे में तब्दील हो चुके हैं। पैलेट्स गन का शिकार हुए कुछ लोगों में ऐसे लोग भी शामिल हैं जो अपने घर के वाहिद जिम्मेदार हैं, जो इकलौते बेटे हैं, इकलौते भाई हैं। पैलेट्स गन के खिलाफ फैकल्टी ऑफ रिटायर्ड मेडिकल फोरम कश्मीर से वाबस्ता लोगों ने सरकार के खिलाफ एक खामोश मैसेज भेजा है। हिजबुल मुजाहिदीन कमांडर बुरहान वानी की मौत के बाद से अब तक सैकड़ों लोग जिस्म से मोहताज हो चुके हैं। अस्पतालों में भर्ती जख्मियों में किसी का हाथ टूटा हुआ है तो किसी का पैर। बहुत से नौजवान, बुजुर्ग और मासूम बच्चे ऐसे भी हैं जो ना ही किसी भीड़ का हिस्सा थे और ना ही उनके हाथ में कोई पत्थर था। बिला वजह ये लोग बंदूक से निकले छर्रों का निशाना बन गए। एक छर्रे ने इनकी तमाम जिंदगी बेरंग कर दी, इनसे दुनिया देखने का हक छीन लिया। इस वक्त प्रेजेंट पोजीशन टुडे भी इस वक्त तकरीबन 60 के करीब पायलट इंजरीज हैं एंड मोस्ट ऑफ देम एज डॉक्टर बशीर साहब राइटली मेंशन्ड, उनके रिट्रीवल चांसेस आर जस्ट डिसमल. Number one. Number two, we also had an interaction with medical students today, and they are in need of certain things which I will share with my colleagues inside once we sit down on executive business. So they are in need of help. उनको बहुत सारे कंज्यूमर्स की जरूरत है, उनको बहुत सारे मॉनिटरी की जरूरत है। वो सारे हम आपस में डिस्कस करके एंड इंशाल्लाह वी विल डेफिनेटली डू समथिंग। दुनिया की तमाम खूबसूरती अंधेरे में तब्दील कर दी गई। अब इन्हें कुछ आंखों देखा मंजर याद रहेगा तो वो होगा कश्मीर का बिगड़ता चेहरा। आंखों की रोशनी से महरूम लोगों के लिए वादी में मुकम्मल इलाज नहीं है। जिन अस्पतालों में इलाज का इंतजाम है तो वहां बेड की तादाद मरीजों के मुकाबले नाकाफी है। दवाओं के कर्ज में लोग दब चुके हैं। अब इनकी आंखें लोगों के देखने लायक बन चुकी हैं, इन्हें अब कुछ नहीं दिखा सकती। हाल में वजीर दाखिला राजनाथ सिंह ने कश्मीर पहुंचकर पैलेट्स गन पर रोक लगाने की बात कही थी, लेकिन अभी राजनाथ सिंह वापस नहीं लौटे थे। कितने में कई जख्मी लोग अस्पताल में पहुंचा दिए गए। बशीर साहब एंड हिज टीम, द अर्सवाइल एक्स फैकल्टी, वो भी इंशाल्लाह इसमें अब जुड़ जाएंगे, क्योंकि तारिक साहब ने मुझे एक लास्ट बात बताई आज, कहता है इट सीम्स टू बी अ नेवर एंडिंग प्रोसेस। तारिक कुरैशी साहब ने जो एचओडी हैं ऑप्थेल्मोलॉजी के, ही सेड डॉक्टर साहब मैं क्या बताऊं आपको, इट्स अ नेवर एंडिंग प्रोसेस। तो हम इंशाल्लाह बशीर साहब, गुलाम रसूल साहब, नासिर साहब जो हमारे एक्स रिटायर्ड फैकल्टी ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट हैं, हम उनसे गुजारिश करेंगे कि दे विल चिप इन एंड दे विल आल्सो गिव देयर सहयोग एंड हेल्प टू द टीम दैट इज ऑलरेडी वर्किंग ओवर टाइम। पैलेट्स गन के खिलाफ नेशनल हाईवे बाईपास पर फैकल्टी ऑफ रिटायर्ड मेडिकल फोरम कश्मीर से वाबस्ता लोगों ने खामोशी से सरकार को पैगाम दिया, उनसे इल्तिजा की, गुहार लगाई कि इस बंदूक का इस्तेमाल बंद किया जाए। ये बंदूक कई लोगों की जिंदगी तबाह कर चुकी है। यह बंदूक असली बंदूक से ज्यादा खतरनाक है। किसी की मौत पर तो एक बार रोया जाता है, लेकिन आंखों से माजूर लोगों को देखकर हर रोज रोया जाएगा। होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया visited Srinagar last week, and during the course of his press conference he said that he would really go through this pellet business and he would ask people to be restrained, and regrettably when he had not reached even Delhi from Srinagar, pellets were showered indiscriminately. पैलेट्स गन की मुखालफत कश्मीर के कोने कोने में हो रही है। लोगों का कहना है कि हालात को काबू पाने के लिए किसी और चीज का भी सहारा लिया जा सकता है। आंखों की रोशनी छीनना कहाँ का इंसाफ है। हाथ और पैर से माजूर तो अपनी जिंदगी जैसे तैसे गुजार भी लेंगे, लेकिन इन लोगों का क्या जो जिंदगी भर हाथ में डंडी, आंखों पर चश्मा और हाथ में किसी दूसरे का हाथ लिए भटकते रहेंगे। जी सलाम के लिए श्रीनगर से मंसूर अहमद भट्ट की रिपोर्ट।